Courage, he said, and pointed towards the land. This mounting wave will roll us shoreward soon. तो यहाँ पे जो ट्रैवलर्स हैं या जो सेलर हैं उनमें से एक बोलता है कि हम ना लैंड तक पहुँचने वाले हैं, वो पॉइंट आउट करके कहता है और वो बोलता है कि ये जो माउंटिंग वेव है ना, ये जो वेव आ रही है अभी हमारे सामने से, ये हमारे किनारे तक पहुँचा देगी हमें. In the afternoon they came unto a land in which it seemed always afternoon. तो फिर आफ्टरनून के टाइम पे वो एक ऐसे लैंड पे पहुंच गए जहाँ पे हर टाइम आफ्टरनून दिखता है, ठीक है, 24 घंटे धूप और ये सब शांति रहती है. All round the coast the languid air did swoon, breathing like one that hath a weary dream. वो बोलता है कि हर एक चीज़ बिल्कुल लैंग्विड सी एयर है, जो एयर है वो भी बिल्कुल ऐसे, मतलब हर एक चीज़ में बिल्कुल फ्रेशनेस नहीं है, एक्टिवनेस नहीं है, सारी की सारी चीज़ें अनएक्टिव है. जो एयर है वो भी बिल्कुल धीरे धीरे लहरा रही है, ठीक है, ब्रीदिंग कर रही है बिल्कुल धीरे धीरे. फुल फेस्ड अबव द वैली स्टूड द मून. एक वैली के ऊपर जो मून है वो पूरा मून आ रखा है. एंड लाइक अ डाउनवर्ड स्मोक द स्लेंडर स्ट्रीम अलोंग द क्लिफ टू फॉल एंड पॉज एंड फॉल डिड सीम. तो बोलते हैं कि ये जो स्ट्रीम है ये भी बहुत ज़्यादा स्लो मूवमेंट में नीचे आ रही है, ठीक है, डाउनवर्ड फ्लो बहुत धीरे धीरे कर रही है. तो यहाँ पे इसने दो चीज़ों का रेप्लिकाज या एग्जाम्पल्स दिए हैं, जैसे कि एक दिया इसने मतलब आफ्टरनून का लैंड है, देन उसके बाद जो एयर है वो भी लैंग्विड एयर है, फ्रेशन अप नहीं है, एंड देन उसके बाद जो स्ट्रीम है वो भी नीचे के साइड फ्लो कर रही है बिल्कुल स्मूथली, स्लाइटली, बहुत स्लोली, साइलेंटली, ठीक है. तो हर जगह लग रहा है कि आफ्टरनून है. अ लैंड ऑफ स्ट्रीम्स, जो सेलर है वो बोलते हैं देखो हम एक लैंड ऑफ स्ट्रीम्स पे पहुंच गए. सम लाइक अ डाउनवर्ड स्मोक स्लो ड्रॉपिंग वेल्स ऑफ थिनेस्ट लॉन डिड गो. तो वो बोलते हैं लैंड ऑफ स्ट्रीम्स मतलब सारी नदियाँ एक जगह पे आके मिल रही हैं. तो ऐसा लग रहा है कि किसी पानी का घूंघट बन गया हो. वेल मतलब घूंघट, ठीक है, एक पतला सा घूंघट बन गया हो पानी का. एंड सम, और वो धीरे धीरे नीचे आ रहा है. एंड सम थ्रू वेवरिंग लाइट्स एंड शैडोज ब्रोक, रोलिंग अ slumberous sheet of foam below. They saw the gleaming river seaward flow. From the inner land, far off, 3 mountain tops, 3 silent pinnacles of aged snow. तो यहाँ पे सबसे पहले उसने लैंड ऑफ स्ट्रीम्स का एग्जाम्पल दिया कि धीरे से जो स्ट्रीम्स है वो नीचे फ्लो कर रही है. एंड ऐसा लग रहा है कि बहुत पतला सा वेल ले रखा है उन्होंने, घूंघट ले रखा है. एंड देन वो बोलता है कि ये जो वेव्स हैं और ये जो शैडोज़ हैं ये अपने आप में गायब होती जा रही है, कभी आ रही है कभी जा रही है. 3 माउंटेन टॉप्स दिखा रखे हैं, 3 माउंटेन्स हैं, उनके जो टॉप है वहाँ पे बिल्कुल सन्नाटा है, बिल्कुल शांति है. स्नो से कवर्ड है, ऐसा लग रहा है एज्ड स्नो है, मीन्स बहुत पुरानी स्नो है क्योंकि बहुत टाइम से पिघली नहीं है वो, ठीक है, तो बहुत एज स्नो है. स्टूड सनसेट फ्लश्ड एंड ड्यूड विद शारी ड्रॉप्स, अप क्लॉम द शैडोई पाइन अबव द वोवन कॉप्स. यहाँ पे भी वो यही बोलता है कि एकदम से सनसेट होने की थोड़ी सी देर में सनसेट हो जाएगा. एंड जो लीव्स वगैरह हैं और जो नेचर है, मतलब वहाँ पे ड्यूई सा मौसम हो रहा है, मॉइस्ट सा मौसम हो रहा है. द चार्म्ड सनसेट लिंगर्ड लो अडाउन इन द रेड वेस्ट through mountain clefts. The dale was seen far inland and the yellow down bordered with palm and many a winding vale and meadow set with slender galingale. यहाँ पे वो बोलते हैं कि सनसेट जो है वो धीरे धीरे लिंगर करके आ रहा है एंड वेस्ट की साइड सनसेट हो रहा है. रेड क्यों हो रहा है? क्योंकि सनसेट का टाइम है तो रेड स्काई हो रहा है. एंड कहीं कहीं पे मिडोज उग रहे हैं, कहीं पे कोई से फ्लावर्स उग रहे हैं, कहीं पे कोई वाले फ्लावर उग रहे हैं. एंड जो लोग हैं उनके फेसेस बहुत ज़्यादा डार्क हैं, मींस जो सेलर्स हैं वो बिल्कुल थक चुके हैं, ठीक है, और उनके डार्क फेसेस पे, डार्क और पेल फेसेस पे बिकॉज थक चुके हैं तो उनके पेल फेसेस पे रोज़ी फ्लेम आ रही है. अब सनसेट का टाइम है, लाल स्काई हो रखा है तो जिसकी वजह से रेड कलर के ही उनके फेस हो गए. द माइल्ड आइड मेलंकली लोटस ईटर्स केम. अब वहाँ पे कौन आ जाते हैं? जो वहाँ के लोग थे, जो नेटिव्स थे वो आ जाते हैं, जो लोटस खाते थे. ब्रांचेस दे बोर ऑफ दैट एन्चेंटेड स्टेम, मतलब वो बोलता है कि लोटस की वो स्टेम्प लेके आते हैं हमारे लिए. लेडन विद फ्लावर्स एंड फ्रूट्स वेयर ऑफ दे गेव टू ईच बट हु सो डिड रिसीव ऑफ देम एंड टेस्ट टू हिम द गशिंग ऑफ द वेव. तो वो जो ब्रांचेस लेके आते हैं लोटस की, वो सारी की सारी फ्लावर्स और फ्रूट से भी भरी हुई थी कुछ चीज़ें.
उन्होंने जिसको खानी थी उसको दी। एंड उन सबको ना सडनली ऐसा लगा कि हम किसी एलियन शोर पे आ गए हैं। कुछ ने तो मना कर दिया कि नहीं खानी, स्ट्रेंज लोगों से नहीं लेनी, बट जिन्होंने भी खाई उनको थोड़ी देर में ना हर एक चीज़ बहुत अच्छे से सुनने लग गई, हर एक चीज़ बहुत अच्छे से डीपली एनालाइज करने लग गए वो चीज़ों को। एंड म्यूज़िक इन हिज ईयर्स डिड बीटिंग हार्ट डिड मेक। तो ऐसा लग रहा था हर एक दिल की हार्ट बीट के साथ जो म्यूज़िक है वो और ज़्यादा गहरा सुनाई देता जा रहा है। उनको थोड़ी थोड़ी नींद सी आ रही थी, बिकॉज आफ्टरनून का ही टाइम था। और लोटस खाने के बाद उनको ऐसा लग रहा था कि जो वॉइसेस हैं वो डाउन हो गई है उनकी, वो बोल नहीं पा रहे ढंग से। ऐसा लग रहा है दूर से कहीं से जो आवाज़ें हैं ना वो भी सुनाई दे रही हैं उनको। They sat them down upon the yellow sand between the sun and moon upon the shore, and sweet it was to dream of fatherland. उन्होंने उनको बिठाया येलो सैंड पे, येलो कलर की सैंड पे। जो लोटस ईटर्स थे उन्होंने उन सेलर्स को बिठाया सन और मून के शोर के, मतलब सनसेट और सन उसका टाइम था तो इसलिए, सनसेट और डॉन का टाइम था तो इस वजह से शोर के पास बिठाया। एंड स्वीट इट वॉज टू ड्रीम ऑफ फादरलैंड, और वहाँ पे अपने फादरलैंड जहाँ से वो आए हैं वहाँ का सोचने में उनको बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा था, प्लेजर मिल रहा था। ऑफ चाइल्ड एंड वाइफ एंड स्लेव बट एवर मोर मोस्ट weary seemed the sea, weary the oar, weary the wandering fields of barren form. Then someone said, we will return no more, and all at once they sang, our island home is far beyond the way, we will no longer roam. तो उनमें से एक सेलर जो है वो कहते हैं कि हम अब बहुत घूम लिए, अब कहीं नहीं जाना, अब हम नहीं जाएंगे वापस, ठीक है। तो उससे क्या होगा, वो बोल रहे कि अब हम बहुत ज़्यादा घूम लिए, बहुत ज़्यादा रोमिंग वगैरह कर ली, जो घर है वो बहुत ज़्यादा दूर है, थक चुके हैं अब हम अपनी लाइफ से, अब हमें रेस्ट चाहिए, बहुत मेहनत कर ली, लेबर कर लिया, टॉयलिंग कर ली, अब शांति चाहिए। Choric सॉन्ग का फर्स्ट स्टैंजा है, देयर इज़ स्वीट म्यूजिक हेयर दैट सॉफ्टर फॉल्स देन पेटल्स from blown roses on the grass, or night dews on still waters between walls of shadowy granite in a gleaming pass. Music that gentlier on the spirit lies than tired eyelids upon tired eyes. Music that brings sweet sleep down from the blissful skies. Here are cool mosses deep, and through the moss the ivies creep, and in the stream the long-leaved flowers weep, and from the craggy ledge the poppy hangs in sleep. तो यहाँ पे वो बोलता है कि इतना स्वीट म्यूज़िक जो पहले लग नहीं रहा था ना लोटस खाने के बाद, वो हद से ज़्यादा स्वीट लग रहा है वो म्यूज़िक, ठीक है। एंड जो पेटल्स हैं जो कि ब्लो नहीं हो रही थी वो अब जाके बहुत ज़्यादा ब्लोन अप दिख रही हैं हमें रोज़ की ग्रास पे। एंड जो वॉल्स हैं या जो मतलब वाटर की वजह से, क्योंकि वाटरी एरिया है तो जिसकी वजह से नाइट टाइम में ड्यूज़ पड़ते हैं, शैडोई ग्रेनाइट है, ग्रेनाइट पत्थर जो रॉक्स होते हैं वो वहाँ पे आसपास है। जो म्यूज़िक है वो बिल्कुल हमारी स्पिरिट को छू रहा है। अब हमारी जो आइज़ हैं वो इतनी ज़्यादा टायर्ड, अब यहाँ पे दो बार टायर्ड आईलिड्स और टायर्ड आइज़ लिखा है, तो मीन्स इतने ज़्यादा थक चुके हैं वो, बहुत ज़्यादा टायर्ड आइज़ हो चुकी हैं और उनकी आईलिड्स भी बहुत ज़्यादा थक चुकी हैं। अब वो बोलते हैं कि भाई सो ही जाएं, मीन्स वो सोचते हैं और फिर वो बताते हैं कि यहाँ पे फ्लावर्स जो हैं वो वीप कर रहे हैं, क्रॉल कर रहे हैं। एंड जो पॉपी है, पॉपी जो होता है अ काइंड ऑफ ड्रग, वो भी वहाँ पे हैंग कर रहा है। सेकेंड स्टैंजा में, वाई आर वी वेक्ड अपॉन विद हैवीनेस एंड अटरली कंज्यूम्ड विद शार्प डिस्ट्रेस, विद ऑल थिंग्स एवर else have rest from weariness, all things have rest, why should we toil alone, we only toil who are the first of things and make perpetual mourn. यहाँ पे वो बोलता है कि हम ना बहुत ज़्यादा भारी हो चुके हैं, जो हमारी हैवीनेस है, जो बर्डन है हमारे ऊपर वो बहुत ज़्यादा भारी हो चुका है। अब हम ना पूरे के पूरे कंज्यूम हो चुके हैं, खा चुका है अब हमें डिस्ट्रेस, जो हमारा सैड चीज़ें, जो भी हमारी प्रॉब्लम्स है लाइफ में वो हमें बिल्कुल अंदर तक ख़त्म कर चुकी है। अब हम ना वियरीनेस चाहते हैं, आई मीन वियरीनेस से रेस्ट चाहते हैं। जो भी आज तक हमने टॉयल वगैरह किया है, जो भी आज तक हमने वैंडर किया है इधर उधर, उनसे हम रेस्ट चाहते हैं। जब सारी चीज़ों का रेस्ट होता है तो हम क्यों टॉयल करें, हम क्यों इतना हार्ड वर्क करें, सिर्फ हम ही टॉयल करते हैं जबकि हम तो सबसे पहले बनाए गए थे, ठीक है। एंड मेक परपेचुअल मॉर्न स्टिल फ्रॉम वन सॉरो टू अनदर थ्रोन, और हम हमेशा रोते रहते हैं कि भाई एक प्रॉब्लम ख़त्म हुई दूसरी शुरू हो गई, तो इसलिए हम एक प्रॉब्लम के बाद दूसरी प्रॉब्लम के लिए रोते हैं। नॉर एवर फोल्ड आर विंग्स एंड सीज फ्रॉम वैंडरिंग्स, कभी भी हम अपने पंख को बंद नहीं कर सकते क्योंकि हमारी वैंडरिंग्स कभी ख़त्म ही नहीं होती। नॉर स्टीप्ड आर ब्रोज इन स्लम्बर्स होली
balm, nor hearken what the inner spirit sings. There is no joy but calm. Why should we only toil the roof and the crown of things? तो वो बोलता है कि सिर्फ हम ही टॉयल क्यों करें, हमारी जो इनर स्पिरिट है वो भी तो कुछ चाहती है, रेस्ट चाहती है, तो हम ही मतलब अभी तो नहीं मेहनत कर ली लेकिन फिर भी कोई जॉय नहीं है, सिर्फ कामनेस भरी हुई है, सिर्फ अलोन है हम, तो क्या कहते हैं हम ही क्यों टॉयल करें सिर्फ उन चीज़ों के लिए कि भाई एक छत हो और बाकी सारी चीज़ें हों थोड़ी बहुत, ठीक है, उन सब चीज़ों के लिए. Low in the middle of woods, the folded leaf is wood. From out the bud with the winds upon the branch, and there grows green and broad and takes no care. Sun steeped at noon, and in the moon nightly dewed fed, and turning yellow falls and floats down the air. तो यहाँ पे वो 2-3 उनकी बात करता है फ्लावर्स और बुशेस वगैरह की, कि यहाँ पे ये सारी चीज़ें उग रही हैं, किसी पे ब्रांचेस हैं, किसी पे कोई ग्रीन है, कोई सूखी हुई है, एंड कोई किसी पे ओस लगी हुई है तो वो येलो होती जा रही है, धीरे धीरे वो भी गिर जाएंगी, ठीक है, तो एक टाइम पे उनके भी रेस्ट वाली पोजीशन आ जाएगी. लो स्वीटेंड विद समर लाइट, सबसे पहले वो एक लीफ की बात करता है, ठीक है, जो लीफ है वो एक ब्रांच से निकली एंड देन उसके बाद क्या हुआ, थोड़ा टाइम वो उगी एंड देन उसके बाद उसको रेस्ट मिल जाएगा. ऐसे ही फिर वो बोलता है कि एक एप्पल है जो कि कुछ टाइम में मेलो हुआ, प्रॉपर खाने के लिए हुआ, एंड देन उसके बाद ऑटम के टाइम पे वो ड्रॉप हो जाएगा, ठीक है, उसको भी रेस्ट मिल गया. मतलब जो फ्लावर है जो फ्लावर है वो अपनी ही जगह पे राइप हुआ, वहाँ पे उसने अपना काम किया एंड फिर वो ख़त्म, ठीक है, रेस्ट मिल गया उसको. ऐसे ही जो फ्रूट था एप्पल, उसने भी अपना काम किया एंड वो रेस्ट पे चला गया. तो हम क्यों नहीं, ठीक है, हम भी तो राइप होते हैं, हम भी तो फेड होते हैं, लेकिन हमें फिर भी टॉयलिंग करनी पड़ती है हमेशा. हेटफुल इज़ द डार्क ब्लू स्काई वॉल्टेड ओवर द डार्क ब्लू सी. डेथ इज़ द एंड ऑफ लाइफ, वाई शुड लाइफ ऑल लेबर बी. जो ये बिल्कुल हकीकत है और ये बहुत ज़्यादा हेटफुल लगता है हमें कि जो डेथ है वही है एंड है लाइफ का, और हमें ये चीज़ पता है कि डेथ हमारी लाइफ का एंड है, तभी हमें जाके रेस्ट मिलेगा. स्टिल हम पूरे लाइफ लेबर करते रहते हैं, मेहनत करते रहते हैं कुछ ना कुछ कमाने के लिए, जबकि वो तो रखा का रखा रह जाएगा. लेट अस अलोन, हमें अकेला छोड़ दो. टाइम ड्रिविथ ऑनवर्ड फास्ट एंड इन अ लिटिल वाइल आवर लिप्स आर डम. लेट अस अलोन, जो टाइम है वो बहुत जल्दी बीत जाएगा और हमारे लिप्स जो हैं वो डम्ब हो जाएंगे, मीन्स कुछ टाइम बाद जब हम ओल्ड हो जाएंगे तो हम बोल भी नहीं पाएंगे, तो इसलिए हमें अकेला छोड़ दो, ज़िंदगी जीने दो हमें. वट इज़ इट दैट विल लास्ट, क्या बचेगा, सारी चीज़ें तो हमसे छिन जाएंगी. ऑल थिंग्स आर टेकन फ्रॉम अस एंड बिकम पोर्शंस एंड पार्सल्स ऑफ द ड्रेडफुल पास्ट, और वो क्या बन जाएंगी, हमारी पास्ट बन जाएंगी. लेट अस अलोन, हमें अकेला छोड़ दो. वट प्लेजर कैन वी हैव टू वॉर विद एविल, हमें क्या मिलेगा, मतलब कि अगर दुश्मन से ही दुश्मन बन के चलेंगे, तो इससे बेटर है कि हमें अकेला छोड़ दो, हमें किसी से कुछ लड़ने की ज़रूरत नहीं है. इज़ देयर एनी पीस इन एवर क्लाइंबिंग अप द क्लाइंबिंग वेव, क्या कभी कुछ पीस मिला है कि एक वेव ऊपर की साइड है, हम उससे और ऊपर चढ़ जाएं. ऑल थिंग्स हैव रेस्ट, सारी चीज़ों का मतलब सारी चीज़ें एट लास्ट रेस्ट करती हैं, अपनी अपनी जगह पे राइपन करती हैं, धीरे धीरे बिल्कुल साइलेंस में कोई चीज़ राइप होती है, गिर जाती है और फिर ख़त्म, सीज हो जाती है. तो गिव अस लॉन्ग रेस्ट और डेथ, डार्क डेथ और ड्रीमफुल ईज, या तो हमें प्रॉपर पूरा रेस्ट दे दो या डेथ दे दो या फिर डार्क डेथ दे दो, वो भी चलेगा, पेनफुल होगी बट ठीक है, या फिर एक ड्रीम भरी ज़िंदगी दे दो जैसी हम चाहते हैं, ईजी वाली. हाउ स्वीट इट वर हियरिंग द डाउनवर्ड स्ट्रीम, कितना अच्छा लग रहा है ना ये जो नीचे की साइड नहर बह रही है, ऐसा सुनना. तो ऐसा सुनने में मतलब कितना अच्छा लग रहा है, जो स्ट्रीम की आवाज़ है, ऐसा लग रहा है कि अभी हम आंख बंद करेंगे एंड हमें बहुत नींद आ जाएगी, बिल्कुल हम हाफ ड्रीम्स में पहुंच जाएंगे, और इतनी प्यारी लगेगी ये स्ट्रीम की भी ऐसी आवाज़. टू ड्रीम इन ड्रीम लाइक यॉन्डर एम्बर लाइट विच विल नॉट लीव द मिरिश बश ऑन height, to hear each other's whispered speech, eating the lotus day by day, to watch the crisping ripples on the beach. कितना अच्छा होता अगर हम यहाँ पे बैठ के लोटस खाते रहते, स्ट्रीम्स की आवाज़ सुनते, गाना बजता रहता और हमारा दिन निकल जाता बीच पे बैठे बैठे बुशेस के आसपास. टू वॉच द क्रिस्पिंग रिपल्स ऑन द बीच एंड टेंडर कर्विंग लाइन्स ऑफ क्रीमी स्प्रे, और हम क्या देखते हैं, जो पानी के अंदर जो स्प्रे है, जो फोम बना हुआ है वो,
to lend our hearts and spirits wholly to the influence of mild-minded melancholy, and to muse and brood and live again in memory with those old faces of our infancy heaped over a mound of grass, 2 handfuls of white dust shut in an urn of brass. तो वो बोलता है कि अब याद किया जाए तो क्या किया जाए, अपनी ओल्ड मेमोरी जिसमें हम इन्फेंसी की स्टेज में थे, लेकिन अब ना वो सारी की सारी जो हैं वो एक लोटे में भर के, और बिल्कुल जो ब्रास का जो लोटा होता है तांबे का, उसके अंदर भर के उसके ऊपर भी 2 परत ना मिट्टी चढ़ चुकी है, 2 हैंडफुल ऑफ वाइट डस्ट चढ़ चुकी है उसके ऊपर. डियर इज़ द मेमोरी ऑफ आर वेडेड लाइफ्स. जो हमारी वेडेड लाइफ्स थी वो बहुत अच्छी हमारी मेमोरीज़ हैं उनके साथ, और जो हमने लास्ट टाइम हग किया था अपनी वाइफ को, या जो भी हमने एम्ब्रेस किया था लास्ट टाइम अपनी वाइफ्स को, एंड देयर वार्म टीयर्स, और जो उनके गरम गरम टीयर्स थे हम जब निकल रहे थे वहाँ से. विद ऑल हैड सफ़र्ड चेंज, क्योंकि सबको बहुत ज़्यादा सफ़र करना पड़ा है चेंज से. फॉर श्योरली नाउ आवर हाउस होल्ड हार्ट्स आर कोल्ड. लेकिन अब सब कुछ चेंज हो गया होगा, अब सब हमें भूल गए होंगे, हो सकता है उनके लिए अब हमारे लिए फीलिंग्स जो हैं वो कम हो गई हो. आर सन इनहेरिट अस, अब सन्स ने हमारी जगह ले ली होगी. आर लुक्स आर स्ट्रेंज एंड वी शुड कम लाइक घोस्ट टू ट्रबल जॉय. अब वो लोग बिल्कुल शांत होंगे, हो सकता है हमें भूल भी गए हों, उनको ऐसा लगता है कि हम नहीं हैं अब इस दुनिया में. एंड अगर हम वहाँ पे जाएंगे तो ऐसा हो जाएगा कि हम उनकी जॉय को डिस्टर्ब करने के लिए चले गए, जो वो खुशनुमा ज़िंदगी जी रहे हैं उसको. Or else the island princes, overbold, have eat our substance, and the minstrel sings before them of the 10 years war in Troy, and our great deeds as half forgotten things. Is there confusion in the little isle? तो वो बोलता है कि जो एल्फ्रेड लॉर्ड टेनिसन है, ही सेज कि जो 10 years वॉर की हमने ट्रॉय के अंदर, लोग ना जो मिन्स्ट्रल हैं या जो भी लोग हैं जो गाना वाना बजाते हैं और गाते हैं, वो हमारी जो भी हमने आज तक जीता है उसके बारे में सिंगिंग कर रहे होंगे. लेकिन इतनी गारंटी के साथ कह सकता हूँ कि आधी चीज़ें तो वो भूल चुके होंगे जो भी हमने की है. लेट वॉट इज़ ब्रोकन सो रिमेन, द गॉड्स आर हार्ड टू रिकनसाइल. छोड़ो, जो टूट गया वो टूट गया, उसे वहीं रहने दो. जो जैसी चीज़ है वो उसे वही रहने दो. उनको सोचने दो कि हम अब इस दुनिया में नहीं हैं, क्योंकि हम उनका जॉय डिस्टर्ब नहीं करना चाहते. इट्स हार्ड टू सेटल ऑर्डर वंस अगैन. दोबारा वही वैसे ही जीना मुश्किल हो जाएगा उनके लिए भी. देयर इज़ कन्फ्यूजन वर्स देन डेथ. वो बोलता है कि कन्फ्यूजन बेटर है डेथ से. ठीक है, तो कन्फ्यूजन रहने दो. देयर इज़ कन्फ्यूजन वर्स देन डेथ. वो बोलता है कि कन्फ्यूजन ज़्यादा बुरी है इन कंपैरिजन टू डेथ. अब उनको मान लो गलती से भी पता चल गया कि हम जिंदा हैं, तो फिर अब वो तो कन्फ्यूजन में रह जाएंगे ना, क्योंकि वो तो सोच रहे थे कि भाई मर गए, एंड फिर वो एकदम से कंफ्यूज हो जाएंगे कि भाई ये क्या चल रहा है, फिर से ज़िंदगी में आ गए. लॉन्ग लेबर अनटू एज्ड ब्रेथ, सो टस्ट टू हार्ट्स worn out by many wars, and eyes grown dim with gazing on the pilot stars. तो वो बोलते हैं हमारी ऐसी ज़िंदगी बीत जाएगी, जो वॉर्स हमने की थी अब ओके है, अब हमारी जो आइज़ हैं वो डिम होती जा रही हैं, स्टार्स आ गए हैं क्योंकि. बट प्रॉप्ड ऑन बेड्स ऑफ एमरैंथ एंड मॉली, ये 2 वीड्स के प्लांट्स के नाम है, एमरैंथ एंड मॉली. तो इनके बेड्स लगे हुए हैं. हाउ स्वीट वाइल वार्म एयर लल अस ब्लोइंग लोली. मतलब जो वार्म एयर है वो हमें सुलाने की कोशिश कर रही है, कितनी स्वीट सी है. With half dropped eyelids still, beneath a heaven dark and holy, to watch the long bright river drawing slowly his waters from the purple hill, to hear the dewy echoes calling from cave to cave through the thick twined vine, to watch the emerald colored water falling through many a woven acanthus wreath divine, only to hear and see the far off sparkling brine, only to hear what sweet stretched out beneath the pine. तो यहाँ पे वो बस इस पैराग्राफ में, इस स्टैंजा में जो पोइट है वो सिर्फ कुछ प्लांट्स की बात कर रहा है, जैसे कि एमरैंथ, मॉली एंड देन अकैंथस हो गया. ठीक है, तो इन सब चीज़ों के बारे में बात कर रहा है कि किस तरीके से ये पोइट को या जो सेलर्स हैं उनको प्लेजर प्रोवाइड कर रहे हैं. The lotus blooms below the barren peak, the lotus blows by every winding creek, all the day wind breathes low with mellower tone,
थ्रू एवरी हॉलो केव इन एल लोन। जो लोटस है वो कितने अच्छे से एक बैरन पीक पे उगा हुआ है, बैरन पीक के नीचे, एंड जो लोटस है उसके पास भी धीरे धीरे हवा जा रही है। ऑल डे द विंड ब्रीथ्स लो विद मेलोअर टोन। जो विंड है वो धीरे धीरे मेलो होती जा रही है। एंड हॉलो केव है, मतलब केव के नीचे कहीं पे लोटस उगा हुआ है। राउंड एंड राउंड द स्पाइसी डाउन द येलो lotus dust is blown. We have had enough of action and of motion. We rolled to starboard, rolled to larboard when the surge was seething free. तो हमने इतने सारे एक्शंस किए हैं, मोशंस किए हैं, जैसे कि स्टारबोर्ड पे रोल किया, लैब बोर्ड पे रोल किया, सर्च किए कितने सारे। Where the wallowing monster spouted his foam fountains in the sea. Let us swear an oath and keep it with an equal mind. चलो एक oath खाते हैं एंड एक equal mind के साथ रखते हैं इस चीज़ को। In the hollow lotus land to live and lie reclined on the hills like gods together, careless of mankind. कि हम अब यहीं रहेंगे, लोटस के लैंड में एक साथ रहेंगे, एंड यहीं पे ही जो हिल्स वगैरह हैं उन्हीं के साथ, एंड केयरलेस ऑफ मैनकाइंड मीन्स हमें नहीं चिंता कि दुनिया में क्या हो रहा है, हमारी फैमिली के साथ क्या हो रहा है, ऐसा हम चिंता वगैरह सब छोड़ देंगे। For they lie beside their nectar and the bolts are hurled, far below them in the valleys the clouds are lightly curled, round their golden houses girdled with the gleaming world, while they smile in secret looking over wasted lands. तो यहाँ पे जो पोइट है टेनिसन वो बोलता है कि किस तरीके से जो नेक्टर है, मतलब नेचर इज़ फुल ऑफ स्वीटनेस, प्लेजर, वैलीज से भरा हुआ है, क्लाउड्स जो हैं वो अपना काम कर रहे हैं, मतलब सब अपना अपना काम कर रहे हैं, तो वाई नॉट वी। ठीक है। ब्लाइट एंड फेमाइन, प्लेग एंड अर्थक्वेक, रोरिंग डीप्स एंड फियरी सैंड्स, क्लैंगिंग फाइट्स एंड फ्लेमिंग टाउन्स एंड सिंकिंग शिप्स एंड प्रेइंग हैंड्स। तो यहाँ पे जो पोइट है टेनिसन वो बोलता है कि कितना भी फेमाइन आ जाए, बाढ़ वगैरह आ जाए, प्लेग आ जाए, अर्थक्वेक आ जाए, रोरिंग डीप्स आ जाए, सैंड से मतलब आग वगैरह लग जाए, टाउन्स पूरे जल जाएं, फाइट हो जाए, शिप सिंक हो जाए, लोग हाथ जोड़ जोड़ के प्रे कर रहे हैं। ठीक है। बट दे स्माइल, दे फाइंड अ म्यूजिक सेंटर्ड इन द डोलफुल सोल सॉन्ग स्टीमिंग अप अ लेमेंटेशन एंड एशियंट टेल ऑफ रॉन्ग। तो यहाँ पे वो जो पोइट है वो बोलता है लेकिन गॉड को क्या फ़र्क पड़ता है, वो इस सॉन्ग में भी जिसमें वो रो रो के बोल रहे हैं, गॉड जो है इसको भी अपना वो मानते हैं, मतलब बहुत अच्छा कि हम लेमेंट नहीं कर रहे, हम एक अच्छा सा सॉन्ग उनके लिए प्रिपेयर कर रखा है एंड वो गा रहे हैं। ठीक है। एंड अ टेल ऑफ लिटिल मीनिंग दो द वर्ड्स आर स्ट्रॉन्ग, चैंटेड फ्रॉम एन इल यूज्ड रेस ऑफ मैन दैट क्लीव द सॉइल, सो द सीड एंड रीप द हार्वेस्ट विद एंड्योरिंग टॉयल। आज तक मिला ही क्या हमें इतना सब कुछ करने से? हम सबसे पहले एक एक चीज़ को ऐसे देखते हैं, फिर उसके बाद उन सीड्स को सेलेक्ट करने के बाद पहले सो करते हैं, एंड देन उसके बाद रीप करते हैं जो हार्वेस्ट हुआ उसका। इतनी हार्डवर्क हमने किया, स्टोरिंग ईयरली लिटिल ड्यूज ऑफ वीट एंड वाइन एंड ऑयल। और हम इतने सालों तक जो हमने थोड़ा करके उगाया, जैसे कि वीट, वाइन और ऑयल, उनको स्टोर करके रखते हैं। Till they perish and they suffer, some it's whispered down in hell, suffer endless anguish, others in alien valleys dwell. फिर भी इतनी मेहनत करने के बाद भी कुछ लोग हेल में चले जाते हैं और कुछ लोग एलिसियन वैलीज मतलब पैराडाइज में चले जाते हैं। Resting weary limbs at last on beds of asphodel, surely slumber in most sweet than toil the shore. So this line is important, slumber is most sweet than toil, कि हार्ड वर्क से बेटर है रेस्ट करो, सबसे ज़्यादा बहुत सही है, ना किसी चीज़ की चिंता ना कुछ। Then labor in the deep mild ocean, wind and wave and oar, O rest ye brothers mariners, we will not wander more. फिर लास्ट में वो कहते हैं कि हम अब और वैंडर नहीं करेंगे।